अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डे सोल्टे एक साइड तगड़े असानी कहते पे सारा यूट्यूब चैनल लाइक तो सब्सक्राइब जरूर करो। सो दोस्तों तो कहते पे माशाल्लाह जरवार डेयरी फार्म में माशाल्लाह बहुत खूबसूरत किस्म की गई हैं। पे इतना मंझी जली पन ऊपर मंझ बैठी है माशाल्लाह बहुत खूबसूरत किस्म का माहौल है। ये पे जर्सी की गां खड़ी है और बकरियां जली पन माशाल्लाह बहुत खूबसूरत किस्म का माहौल है। सारे यूट्यूब चैनल लाइक तो सब्सक्राइब जरूर करो। सो ये सब अच्छी बैठी निकली ये अच्छी गड़ी है और पीटर लगा पे टोका शोका करन ये बकरियां शकरियां बजन।